फ्रेंड्स, ऑल टाइम वीडियो चैनल में आपका स्वागत है। तो आज की हमारी वीडियो है एक 8 इंच का 90 वाट का वूफर स्पीकर। तो इसको हम फुल वॉल्यूम पे बजा के देखेंगे कि ये कैसा रिस्पॉन्स देता है, इसकी आवाज़ फटती है कि नहीं फटती है। तो चलिए मैं एक गाना प्ले करता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, इसका रिस्पॉन्स बहुत ही अच्छा था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। अगर आपको कुछ और पूछना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।